कैलिफोर्निया अमेरिका ही नहीं दुनिया का एक अमीर तरीन रियासत है, जिसका रकबा 4,23,970 मुरब्बा किलोमीटर है। इसका जीडीपी 2024 में 4.080 ट्रिलियन रिकॉर्ड हुई, जो दुनिया की चौथी बड़ी इकानमी है। ये अगर मुल्क होती तो जर्मनी और जापान के हम पल्ला होती। इसके मुकाबले में पाकिस्तान का जीडीपी हजम $341 बिलियन है, जो 195 ममालिक के फहरिस्त में 43वें नंबर पे है। कैलिफोर्निया अमेरिका का सबसे गुंजान आबाद रियासत है, जिसकी आबादी 2023 के अदादोशुमार के मुताबिक 38.9 मिलियन है। ये अगर एक मुल्क होती तो दुनिया में आबादी के लिहाज से इसका नंबर 38वां होती। कैलिफोर्निया के खूबसूरत और हैरत अंगेज शहरों में लॉस एंजलिस, सान फ्रांसिस्को, सान डियागो, सिक्रामेंटो, कैलिफोर्निया का दारुल हुकूमत ऑकलैंड और लॉन्ग बीच वगैरह शामिल है। इनमें सबसे मशहूर नाम लॉस एंजलिस का है, जहां आग लगी हुई है। इस सिटी का रकबा 1,300 मुरब्बा किलोमीटर है। इसके मुकाबले में लाहौर का रकबा 1,772 मुरब्बा किलोमीटर है। 2021 के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक इस शहर की आबादी 3.99 मिलियन थी। इसके मुकाबले में कराची की आबादी 14.9 मिलियन, लाहौर की 11.3 मिलियन, फैसलाबाद की 3.2 मिलियन और रावलपिंडी की आबादी 2.1 मिलियन थी। ये शहर हॉलीवुड के फिल्मों के वजह से ज्यादा नुमायां है। फिर यहाँ खूबसूरत मकामात हैं, जैसे हॉलीवुड, बेवर्ली हिल्स, सांता मोनिका और वीनस जैसे साहिलों के लिए जाना जाता है। आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक यहाँ की आबादी तकरीबन 39,79,576 अफराद पर मुश्तमिल है। ये मुसलमानों के दूसरी बड़ी आबादी वाला स्टेट है। यहाँ मुसलमानों की आबादी 5 लाख तक है। यहाँ अहम अदाकारों और कई अमीर तरीन अफराद के घर हैं, मसलन हॉलीवुड अदाकारा टेलर स्विफ्ट, बैन अफ्लेक, गुलूकारा लीजू, मशहूर गुलूर रियाना, वही गुलूकारा जिनको अंबानी ने शादी में परफॉर्म करने पर $9-10 मिलियन अदा किए थे। इसके अलावा दुनिया के अमीर तरीन शख्स और उम्मीजान के मालिक जेफ बेजोस का घर भी यही है। लॉस एंजलिस के इलाके में हालिया जंगल की आग में कम अज कम एक चर्च, कार्पस क्रिस्टी कैथोलिक चर्च, तबाह हो चुका है। इसके अलावा उल्टादेना कम्युनिटी चर्च भी मुतासिर हुआ है। साथ ही करीबी मस्जिद अल तक़वा और एक आर्मीनियाई ईसाई स्कूल भी मुकम्मल तौर पर मुतासिर हो चुके हैं। लॉस एंजलिस फायर डिपार्टमेंट का अंदाजा है कि आग ने तकरीबन 300 इमारतों को तबाह कर दिया है, लेकिन यह वाज़ेह नहीं है कि इनमें से कितने इबादतगाहें हैं। अमरीकी लोग पहले से यहाँ की आग हिस्ट्री से बाखबर हैं, क्योंकि कैलिफोर्निया में जंगल की आग एक तवील तारीख रखती है। ऑन रिकॉर्ड वाकया 1889 की आग की है, जिसमें सेंटियागो कैन्यन फायर सबसे कदीम रिकॉर्ड शुदा जंगल की आग है, जिसने जनूबी कैलिफोर्निया में तकरीबन 3 लाख एकड़ अराजी को जलाई थी। इसके बाद कई आग लगने की वाकयात रूनुमा हुए। मसलन द मेटलिजा फायर के 1932 में लगी थी, जिसने वेंटूरा काउंटी में तकरीबन 2,20,000 एकड़ अराजी को जलाई थी। द ग्रिफिथ पार्क फायर का वाक़या 1933 में पेश आया, नतीजे में 29 अमवात हुई। टनल एक लैंड हल्फार द हिल्स फायर, ये आग 1991 में लगी थी, जो 25 अमवात का सबब बनी। इसमें 2,900 इमारत को तबाह कर दिया। द कैंप फायर, ये आग 2018 में भड़क उठी थी, जिसके नतीजे में 85 अमवात हुई और 18,000 से ज्यादा इमारत तबाह हुए। में फिर से आग लगी, जिसमें 4.3 मिलियन एकड़ से ज्यादा रकबा जल गया। आखिर कैलिफोर्निया में आग लगने की असबाब क्या है? यहाँ खुश्क मौसम में हमेशा आग का खतरा रहता है। ये एक नेचुरल फेनोमेना है, जैसे हमारे यहाँ भी जो सैलाब और ज़लज़ला आते हैं। माहिरीन के मुताबिक इंसानी सरगर्मियां कैलिफोर्निया में जंगल की आग की एक अहम वजह है। इसके साथ मौसमियाती तब्दीली जंगल की आग के खतरे को बढ़ा रही है। लेकिन चूंकि अमरीकी कौम मेहनती और ज़हीन है, फिर इनमें यकजहती और हमदर्दी भी मौजूद है और उनके पास वाफिर मिक़दार में वसाइल भी मौजूद हैं, लिहाजा ये लोग बहुत कम वक्त में ही पुरानी से कहीं बेहतर शहर तामीर करेंगे।
لیکن ہمارے ہاں خدا نخواستہ اسی لیول کی تیز آگ بھڑک جاتی تو کتنے لوگ لقمہ جل بنتے اور بحالی کا کام کب تک لٹکتا رہتا۔